जानते जानते मत मार फोटो चलो क्या चलिए वन मिनट दादा एक मिनट बस हो गया या थैंक यू सर थैंक यू Thank you. Ladies and gentlemen, could we please put our hands together and welcome our chief guest, Mr. Jackie Shroff. प्रोग्राम तो वही का वही ले लगे
मेरा पता नहीं कब दिख रहा है अभी वो and a wonderful human being. And with him is our chief guest, Mr. Jackie Shroff. We've got Ms. Poonam Dhillon. We've got Ms. Isha Kopikar. And we hope we've got so many more stars right in the evening, because today is the launch of a star-studded movie. The trailer and the music of Love You, Love You. लिए पूरा ऊपर आ रहे हैं ना जी क्या कर रहे हैं Okay, good evening, ladies and gentlemen, and a very warm welcome to this wonderful evening, to the launch of the music and the theatrical trailer of Love You, Love Tantra. We have a special guest in our midst here, our educational secretary of Maharashtra, senior teacher from Maharashtra, and yes, he is a man who is dynamic, he is a man who is welcome. Shri Ashish Chalara on stage with a bouquet. Ashish ji, could we please have you on stage, sir? Program pe chal. Lambe lambe. Lekin aaj main bahut short mein bataunga ki Ashish ji has really been a backbone for all of us. Being an advocate, being a lawyer. हम लोग सब वकील ही हैं. हमने हमारा प्रोफेशन चेंज नहीं किया है. जो हर बार मुझे वीडियो वाले पूछते हैं कि हैव यू चेंज योर प्रोफेशन, द आंसर इज नो, वी हैव नॉट चेंज योर प्रोफेशन. बट Of course, this was at the time when the COVID situation happened, and we thought of having something very innovative. We thought we had a script already in mind, and we thought we'll go ahead. It is something similar that we made 1 year before. अभी देखना है कि कॉपीराइट का केस किस पर आ रहा है. And it is very incidental that the situation happened here, and the movie is about to release. And I wish to thank so many people, especially Z, UFO, Downtown, Bright Organism, Mr. Yogesh Lakhani, what this movie is all about. And I hope you will be able to give some good. Alisa, look here. Alisa, well, look here. Thank you, sir. What the hell यार आसिम यार बुलर है इनका पोस्टर पे यहाँ पे मैं यहाँ पे आगे यहाँ पे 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 यहाँ
किसका हाथ है, किसका हाथ है? अरे यार सपना जी, सपना जी सामने थोड़ा सा, सपना जी इधर इधर देख रहे हो? जी आप नहीं देख रहे हो? और रुक जा, पीछे उनके सोलो पोस्टर के साथ लेते हैं पीछे। भाई सुन रहा, बोल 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 बोल। सब लोग उधर, सपना जी देखा भाई, तू आ गया मैं ले लेता। सपना जी पीछे हो जा, कौन है भाई मोबाइल थोड़ा सा फ्रेम में आ रहा है, पीछे ले। सपना जी सेंटर, सपना जी मैम देखा है चले। थैंक यू, सांजी सोलो। अरे नाइस लुक, थैंक यू वेरी मच। जी यहां पे कौन है? थैंक यू। अरे यहां पे लोकतंत्र यहाँ पे लोग चल हो गया, यहाँ पे लोग यहाँ पे इसको लेने आया था, इस वजह से मुझे घबराने पड़ा। बहुत दिनों से नहीं मिला क्या बात है? तो चलो इस प्रोग्राम का मैं ही करता हूँ। सबको आ गया है चलिए साइड साइड सब भाई हट जाइए। चलो मैं ही करता हूँ, बहुत दिनों से just 5 minutes will give you ample opportunities for more raps. आजा अरे बाहर। अरे देखो मेरे ये पूरा गिफ्ट चाहिए भाई।
एक से नाचे भाई अरे Tell my wife, Bhavini, please come here on the stage. Sir.
जैकी जी प्लीज टू ललित जी. ललित जी प्लीज एंड हैंड्स ऑफ जैकी दादा जी. सर मत बोलना. क्या करूं मैं. थैंक यू सो मच. संजय शेठ जी प्लीज कम ऑन द स्टेज. आई रिक्वेस्ट पूनम जी टू डू द ऑनर्स. Thank you, Sanjay ji. Sanjay Chen, the writer of this movie. Director, Mr. Abhay Nielani. Please give a big welcome to Abhay. Abhay, please. Amruta ji, please do the honors. Our director of the movie, the young and dynamic Mr. Abhay Nielani. Hands of Amruta ji. Yes. Yes. Mr. Pradeep Bhatt, our co-producer. At the hands of Mr. Sanjeev Jaiswal. Yes, please. Our head of photo. Our art director Jayan Deshmukh ji. पहले लो भाई मेरे को पीछे जान दे. तू भी आगे जाने लगता है ऐसा पिक्चर है तो सब हां हां ना. एंड द क्वीन सपना चौधरी जी प्लीज कम ऑन द स्टेज. एंड हैंड्स ऑफ जैकी दादा. ए भाई राजेश. राजेश भाई नीचे करो. बाबा इधर. बाबा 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 लुक. माय सिंगर माय बैकग्राउंड सिंगर मिस्टर शान प्लीज कम ऑन द स्टेज. एट द हैंड्स ऑफ जावेद अख्तर जी प्लीज. जैकी तो भी नहीं होता है इधर उधर अलग ही अलग ही सब. आई वेलकम अभिजीत जी ऑन द स्टेज. अभिजीत जी एट द हैंड्स ऑफ जावेद अख्तर जी प्लीज. निकला एक वकील हैज बीन संग बाय हिम. दे हैव एस्टैब्लिश्ड द लॉयर इन लंदन. यहां पे यहां पर सेंटर लो. अभी द मैन बिहाइंड द शो. लव यू लोकतंत्र. ये फिल्म बन नहीं सकती है. कोई भी फिल्म नहीं बन सकती है बिना प्रोड्यूसर के बिना पैसे के. राइट तो इन्होंने ना अमित मेहता जिनका नाम है उन्होंने मेरे पे अंधविश्वास किया. अंधा विश्वास जैसा बोलता गया वैसा करता गया. वो अभी अगली फिल्म में मुझे लेंगे नहीं क्योंकि पूरा रास्ता मैंने दिखा दिया. एक एक्चुअली दो अवार्ड मिलना चाहिए एक प्रोड्यूसर का और एक एक्टर का. है कि नहीं भाई. वकील का भी मिलना चाहिए ना. वो तो लॉ फर्म का अलग है. आइए आइए दादा दादा नीचे रखो ना.
प्रतिभा जी आप भी आइए आइए, मुझे नहीं मुझे मुझे जगुदारा आप बीच में आइए सर, कृष्णा बीच में। प्रतिभा एंड माय सिंगर शहरजाद प्लीज कम। हाय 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 प्रतिभा, प्रतिभा सर जैकी प्रतिभा प्रतिभा को जैकी दादा के हाथ से दिलाते हैं अवार्ड। प्रतिभा बघेल आज वही गाना लॉन्च हुआ है ठुमके से दोजी गवर्नमेंट गिरा दो। प्रतिभा बघेल जैकी दादा जैकी दादा जैकी दादा ये इनको देना है। ब्यूटीफुल सिंगर विद अ ब्यूटीफुल वॉइस। शहजाद सर अमृता जी कैसे अमृता जी प्लीज शहजाद को थोड़ा पीछे आ रहा और मैं ना रिक्वेस्ट करूंगा हमारी फिल्म से बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं जिनका नाम शायद अमित जी या ये भूल गए हैं, जो जो भी हमारी फिल्म से जुड़े हुए हैं ये स्टेज आज उनका है वो डायरेक्टली याद है, जो जो हमारी फिल्म से जुड़े हुए हैं किसी भी डिपार्टमेंट की है ना। अमृता फडणवीस जी तो जावेद जी के हाथ से मैं इनको फैसिलेट करना चाहूंगा। रोमांटिक सॉन्ग संग बाय अमृता जी प्लीज गिव अ बिग हैंड एवरीवन प्लीज। ये ललित जी की मेहरबानी थी एक्चुअली, अमृता जी ने बहुत खूबसूरत गाना गाया और हमने कोशिश की उसी खूबसूरती से उसको पिक्चराइज किया जाए। जो भी हमारी फिल्म से जुड़े हुए हैं कोई भी डिपार्टमेंट के हो, चाहे एक्टर हो, चाहे ड्रेस में हो, चाहे स्पॉट में हो, चाहे पार्क, ये जो ट्रेलर आज आप लोगों ने देखा है ये ट्रेलर पार्क भट्ट ने काटा है, बहुत सारे ट्रेलर काटे हैं। हमारे स्टेज पे होना जरूरी है, आगे पीछे कहीं भी जो जुड़े हैं आइए। आगे आइए आगे आइए। लोकतंत्र जो है ये एक पॉलिटिकल सटायर है और आजकल की राजनीति पे आधारित है।
हमने जब 2 साल पहले कोविड में ये शूट किया था तो हमें पता नहीं था कि इट्स ऑलमोस्ट गोइंग टू डिपिक्ट जो आजकल हमारे राजनीति में चल रहा है. बहुत ही हिलेरियस मैड कॉमेडी है और माय रोल इज़ ऑफ अ पॉलिटिशियन. तो अलग रोल है, मैंने ऐसा किरदार पहले कभी निभाया नहीं है. एंड आई एन्जॉयड प्लेइंग दिस रोल. I enjoyed working with Zurich Media. Amit ji was a very graceful producer. Kabhi payment ke liye tang nahi kiya unhone. And I had a great time shooting with the entire cast. Thank you. Okay. आजकल हमारी ऑडियंस बहुत से एक्सपेरिमेंट्स के लिए, अलग अलग कंटेंट के लिए रेडी है. दे एक्सेप्ट डिफरेंट काइंड ऑफ स्क्रिप्ट स्टोरीज. मुझे लगता है आजकल जो चल रहा है, एग्जिस्टिंग जो पॉलिटिक्स राजनीति में चल रहा है, उसको लेके हमने थोड़ी बहुत सिनेमैटिक लिबर्टी ऑफ कोर्स लेके जो स्टोरी बनाई है वो ऑडियंस को बहुत अच्छी लगेगी. बिकॉज इट इज़ जो इसका जो इसकी स्टोरी लाइन है वो सीरियस है, लेकिन जो इसकी स्क्रीन प्ले है, नरेटिव है, ये बहुत ही फनी है. बहुत ज़्यादा ही मतलब कॉमेडी है इसमें. एंड मेरा जो रोल है वो सीरियस है, बट इट्स सिचुएशनल कॉमेडी. तो मुझे तो बहुत मज़ा आया. मुझे कॉमेडीज वैसे भी बहुत अच्छे लगते हैं. क्या कूल है हम जो मैंने किया था बहुत साल पहले, वो भी लोगों को बहुत अच्छा लगा था. मेरा रोल उसमें बहुत सीरियस था, बट इट वॉज़ अ सिचुएशनल कॉमेडी. लाइकवाइज ये फिल्म भी मुझे लगता है विल बी वेरी वार्मली एक्सेप्टेड बाय द ऑडियंस. एंड आई हैव माय फिंगर्स क्रॉस्ड, इट शुड डू वेल. थैंक यू. थैंक यू. देखिए, डेमोक्रेसी, लोकतंत्र, हमारी जो कंट्री है ये सबसे बड़ी लोकतंत्र है, डेमोक्रेसी. और ये जो पिक्चर बनी है इसका सब्जेक्ट इतना खूबसूरत है, जब आप देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि आपको कि ये तो, अरे यही तो हुआ है. और म्यूज़िकली वोवन पिक्चर है. टेक्नीशियंस बहुत अच्छे हैं इसमें. संजय छेल हैं जिन्होंने गाने भी लिखे हैं, स्क्रीन पे डायलॉग लिखे हैं इसके. और म्यूज़िक बहुत ही अच्छा हुआ. आई एम वेरी हैप्पी टू सी द सॉन्ग्स और म्यूज़िक. मेरे दोनों बेटों ने मुझे असिस्ट किया है इसमें, म्यूज़िक बनाने में, म्यूज़िक अरेंज करने में और पूरा एग्जीक्यूट करने में. तो बहुत अच्छी पिक्चर है, आप ज़रूर देखिएगा इसको. और इसको देखेंगे तो आप बहुत इन्जॉय करेंगे. और इट्स अ बिग थिएटर रिलीज़. और इसका जो म्यूज़िक है, जी ने खरीदा है इसका. और जी ने जब पूरा गाना सुना इसके पूरे, तो दे रियली लव्ड इट. वो भी ऑन बोर्ड आ गए और वो भी यहाँ पे साथ में हमारे. और आज म्यूज़िक का रिलीज़ फंक्शन है, ट्रेलर का रिलीज़ फंक्शन है. ये म्यूज़िक ऑफिशियली रिलीज़ हुआ है आज. ओके, थैंक यू. प्रोजेक्ट का हिस्सा बनकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई. और गाना सही में बहुत धमाकेदार था. मैंने सुन के ही हाँ की थी गाना करने के लिए. तो बड़ा मज़ा आया, पूरी टीम के साथ बहुत ज़्यादा मज़ा आया. और मैं स्पेशली थैंक्स करूँगी राज सर का और अमित सर का. फिल्म में आइटम सॉन्ग का काफ़ी वैल्यू होता है, लेकिन कुछ लोग इसे थोड़ा सा चेक किए. जैसे पूरा पति ने भी हल्ली में कहा कि मुझे आइटम सॉन्ग या आइटम गर्ल का गाना पसंद नहीं है, तो क्या कहेंगे इस बारे में आप? नहीं नहीं, वो तो लोगों की सोच है, वो तो एक टैगलाइन है, एक चीज़ है. जैसे हम कान को आँख और आँख को कान कभी नहीं बोल सकते, तो ये तो खाली शब्द है. आप खुद में क्या हो वो बहुत मायने रखता है. मैं खुद क्या हूँ, अंदर से क्या हूँ, तो मैं सपना चौधरी हूँ, मैं आइटम गर्ल नहीं हूँ. जी, हरियाणा से ताल्लुक रखते हैं, पंजाब, हरियाणा में संगीत
की जगह बहुत अच्छा कर रहा है लेकिन वहाँ सुरक्षा का माहौल है जी, घूमने वाला जगह जाने को मिला है, क्या करना चाहिए, कितना ज्यादा सुरक्षा का माहौल देखते हैं वहाँ पे? असुरक्षा का माहौल देखिए पहले भी था, आज भी है, और उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। मुझे लगता है वो तो कानून का काम है, कानून अपने हाथ से ही अपने तरीके से ही करे तो ज़्यादा बेहतर है। और बिल्कुल इसकी मैं निंदा करूँगी कि सिद्धू के साथ जो भी हुआ वो गलत है, और इसकी अच्छे से तफ्तीश चल भी रही है। काफ़ी इनकाउंटर में भी पीछे दो लोगों को मारा गया है, मुझे पता है, तो बिल्कुल बखूबी जो उनके मर्डरर हैं उनको सज़ा मिलनी चाहिए। बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, और सबका अपना अपना लक है, सबकी अपनी अपनी जर्नी है। मैं क्या करूँगी वो मेरी जर्नी के ऊपर है, शहनाज क्या कर रही है वो उनकी जर्नी के ऊपर। मैं धमाका नहीं कहूँगी कि कर रही हूँ, लेकिन हाँ मेरी जिंदगी बहुत अच्छी है, मैं फ्लो में चलती हूँ, फ्लो में चलूंगी, फ्लो में ही चलती रहूंगी। मेरा इंटरेस्ट म्यूजिक में नहीं है, म्यूजिक का इंटरेस्ट मुझ में है। गाने का तो मुझे बचपन से ही शौक था। अरे शी इज गोइंग, चलो ठीक है। लुक सेंटेंस देखिएगा, सवाल कैसे है, बहुत लाउड है ना, कॉपीराइट का पक्का है, हाइट लेंगे ना वो फर्क कट जाएगा। नहीं इतने क्यूरियस में पता चल गया कौन सा गाना है, नहीं मालूम नहीं पड़ेगा, मगर कैसा लगा वो, ठीक लगा, बोलने नहीं दिया। आज म्यूजिक लॉन्च हुआ है, म्यूजिक लॉन्च के बारे में क्या कहना चाहेंगे? देखिए आजकल फिल्म का म्यूजिक इस प्रकार का लॉन्च होना बहुत कम दिखा है इन दिनों, पहले बहुत होता था जब संजय जी और मैंने बहुत काम किए साथ में, तो पहले बहुत होता था म्यूजिक लॉन्च, बड़ा पार्टी होती थी, और ये बहुत टाइम के बाद ऐसा लॉन्च म्यूजिक का और उसके ट्रेलर का हम देख रहे हैं, और बड़ा अच्छा मज़ा आ रहा है लोगों को देखने में, और म्यूजिक का भी बहुत मज़ा आ रहा है, आप लोगों को भी बहुत मज़ा आएगा जब आप पिक्चर में म्यूजिक देखेंगे। और हमने ये गाने कोविड के टाइम में बनाया जब दुनिया पूरी शांत थी, जब शांति होती है तब संगीत निकलता है, और तब हमने अच्छी ट्यून बनाई ललित साहब ने और मैंने, संजय छेल ने, मैंने गाने लिखे एक के बाद एक, हम सोचते गए, करते गए, इम्प्रोवाइज करते गए, और ये जो फिल्म है लव यू लोकतंत्र, उसके मिजाज को लेकर हमने पूरा ये म्यूजिक बनाया है, तो ये गाने ऐसे नहीं किसी भी फिल्म में चल सकते हैं, ये बैंक में से बनाया हुआ गाना है, बैंक में से चुराया हुआ गाना नहीं है, ये सेफ डिपॉजिट वॉल्ट में रखा हुआ गाना नहीं है, ये फ्रेश गाने हमने इस फिल्म के लिए, इस सिचुएशन के लिए बनाए, और इसलिए ये गाने बहुत ताज़ा है सिचुएशन के साथ और म्यूजिक वाइज भी। इनफैक्ट हम इस गानों के लिए साथ में बैठते थे, साथ में खाते पीते थे और सोचते थे इसका कैसे करें, हाँ, और ट्यून बनाते बनाते इसकी जैमिंग सेशन होते, बड़ी जैमिंग सेशन इसकी हुई, और हम इम्प्रोवाइज करते करते गाना बनाते गए, इसलिए गाना बहुत ही महकते हुए गाने हैं, बहुत ही फ्रेश गाने हैं। और ललित और मेरा तो, जतिन ललित और मेरा बहुत पुराना रिश्ता है, खूबसूरत से लेकर यस बॉस से लेकर फिर भी दिल हिंदुस्तानी, पटेल की पंजाबी शादी, बहुत सारी पिक्चर हमने की, तो ये फिल्म में भी हमारा कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा होगा, ऐसा मेरा गारंटी है। मैं, संजय छेल, ललित पंडित, हम गारंटी देते हैं कि म्यूजिक आपको सबसे अलग और सबसे फ्रेश लगेगा। थैंक यू सो मच। देखिए पिक्चर पॉलिटिक्स में है, मगर जो गाने हैं इसकी परफेक्ट सिचुएशंस हैं, और उस सिचुएशंस के हिसाब से दो बहुत अच्छे डांसिंग नंबर हैं, एक रोमांटिक सॉन्ग है जिसमें हम दोनों ही बहुत एक्सपर्ट हैं, और वो गाना भी बहुत अच्छा हुआ है, और बहुत अच्छे सिंगरों ने गाया है इसमें, दलेर मेहंदी ने गाया है, और शान ने गाया है, अमिता फडणवीस जी ने गाया, बहुत अच्छा गाया है, आप सरप्राइज हो जाएंगे उन्होंने कितना अच्छा गाया है, और प्रतिभा बघेल ने गाया है, थोड़ा मैंने भी गाया है, और बहुत मिल के दलेर ने गाया है, दलेर ने तो गाया, मैंने सबसे पहले ही उनका नाम लिया। और आजकल पॉलिटिक्स में जितना म्यूजिक है उस वैसा म्यूजिक कहीं पर भी नहीं है बाय द वे। ये जिस खूबसूरती से लिखा गया है गाना और जिस सिचुएशन में लिखा, आपको मज़ा आ जाएगा, इतना अच्छा लिखा हुआ है। अभी जावेद साहब यहाँ से गए और वो तारीफ करते हुए गए कि गाने बहुत अच्छे लिखे हैं। थैंक यू सो मच। देखिए आइटम नंबर तो मुरली बंदा के बाद मैं एक्सपर्ट हो चुका हूँ,
वो कलर तो है ही इसमें, मगर ये पिक्चराइज भी इतने अच्छे किए गए हैं गाने और इतने अच्छे लिखे हुए हैं। देखिए आइटम गाने में बहुत जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो दुनिया भूल जाती है वो है उसकी लिखाई, और संजय जी इस चीज़ में बहुत स्पेशलाइज करते हैं, बहुत ही अच्छे लिखे। मैं इतना खुश हूँ इनके वर्ड से कि हम अलग से भी काम करें। थैंक यू, थैंक यू। अरे माइंड ब्लोइंग गाना, मुझे तो मेरा वन ऑफ द फेवरेट। मैंने जितने गाने के लास्ट गाना किया था, मैंने सनी लियोनी के साथ लवली एक्सीडेंट जो आप लोगों ने देखा है, तो मैं तो डांस करने के लिए हमेशा आगे रहता हूँ। हमारे शो में भी सबसे ज्यादा मैं ही नाचता हूँ, तो आई थिंक हाँ बिल्कुल हमेशा डांस करता रहता हूँ। बिकॉज आई लव डांसिंग, डांस मेरा पैशन है। तो मुझे जब गाना ऑफर हुआ और दिलेर पाजी का गाना था तो मैं ज़्यादा एक्साइटेड था, क्योंकि बहुत सारे गाने हम लोग फिल्में आती रहती हैं, इसने गाना गाया उसने गाया, दिलेर पाजी ने कभी मतलब मेरे लिए नहीं गाया था, तो इसलिए मैं बहुत एक्साइटेड था। गाना भी बहुत पेपी नंबर था, तो मुझे था कि ये गाना मैं करूँगा। बाकी फिल्म का प्रोमो मैंने आज पहली बार देखा, मुझे खुद नहीं पता था, मैंने स्टोरी सुनी थी लेकिन फुटेज नहीं देखी थी, आज फर्स्ट टाइम देखी। तो अच्छा आप काम किया है, फिल्म भी डिसेंट है, लेकिन सबसे अच्छा मेरा गाना है। मेरा पति आइटम बॉय बन गया है, ये मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा गाना, आप सबको अच्छा लगा ही होगा, बहुत ही माइंड ब्लोइंग था, जंप वगैरह सब करके। आई लव द सॉन्ग। हुक स्टेप वो वाला था ना, मैंने बोला नाचना गया उधर उधर, मुझे मुझे क्या याद है। अभी भी फॉलो कर रही। बेस्ट पार्ट मुझे इस गाने का लगा कि भैया ने बहुत अलग हटके कुछ किया है, एक स्टाइल जो था ये मतलब अलग था बिल्कुल, बहुत ज़्यादा डिफरेंट स्टाइल था, और डांस के तो अब सभी फैन हैं इनके। और एक्चुअली सबसे अच्छा गाना ही लगा मुझे, प्रोड्यूसर तो नहीं देख रहा, नहीं सबसे अच्छा गाना ही। नहीं नहीं अभी आज का दिन इनका है, तो मैं अपकमिंग प्रोजेक्ट मेरा वाला मैं बाद में बताऊंगी आपको, लेकिन आज हमारी एक फिल्म आ रही है जो जैसे मरने भी दो यार आई थी, कश्मीरा ने एक फिल्म डायरेक्ट की है बहुत जल्दी, उसकी भी प्रोमो लॉन्च हम करेंगे और धमाके के साथ और एक्साइटमेंट, वो भी अलग टाइप अलग कॉमेडी फिल्म है, उसमें श्रेया से तालपड़े हैं, मैं हूँ और कीकू हैं, कीकू शारदा जो हमारे शो पर आपको नज़र आते हैं, हम तीनों हैं, आपको बड़ा मज़ा आएगा। कश्मीरा ने बहुत कमाल की फिल्म डायरेक्ट की है, उसका टाइटल बड़ा इंटरेस्टिंग है, कुछ आध बार न्यूज़ में आया था लेकिन अभी हम क्या बोलते हैं उसके लिए एक्साइटेड हैं, बस एक दो महीने में मिलेंगे जल्दी। तो टाइटल बता दो। आपसे एक सवाल है, अभी हमने आपका गाना देखा, बहुत एंजॉय किया, आपके डांस स्टेप्स देखे बहुत एंजॉय किया, कॉमेडी देखते हैं हम लोग बहुत एंजॉय करते हैं, लुक्स देखते हैं बहुत एंजॉय करते हैं, कोई सीरियस सवाल आने वाला, बहुत अच्छे कैरेक्टर लीड रोल नहीं मिल पाता आपको। देखो मैंने बोला सीरियस कुछ सवाल आएगा, अरे बाबा नहीं। मैं देखो हर आदमी की एक दौड़ होती है हमारी लाइन में, और मैं उस रेस में दौड़ रहा हूँ, मैं उस मुझे उसकी ज़्यादा खुशी है, करते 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 कॉमेडी भी कर रहे हैं, गाने भी कर रहे हैं, फिल्म भी कर रहे हैं, एक्टिंग भी कर रहे हैं, तो हर आदमी का एक मोटिव यही होता है कि वो एक बड़ी फिल्म में एक लीड रोल करे। करेक्ट, मेरा भी वो क्या बोलते हैं ख्वाहिश है, और उस ख्वाहिश के लिए मैं 4 सीढ़ी चढ़ चुका हूँ, तो अच्छा है कि और 4 सीढ़ी जल्दी चढ़ जाऊँगा अगर आप लोगों का ऐसी गुडविल गुड लक रहा तो। कॉमेडी करते वक्त ऐसा नहीं लग रहा लोग आपको कॉमेडियन समझने लग गए, एज एन एक्टर सीरियस नहीं ले पा रहे, कॉमेडी आपकी इतनी ज्यादा हैवी है, आप प्रोड्यूस करो कुछ फिर। नहीं लेकिन हम कॉमेडी करके, लेकिन मैं आपको बताता हूँ वो पता है कि डेफिनेटली कॉमेडी की छाप पड़ती है, और इससे अच्छी छाप कोई हो ही नहीं सकती, क्योंकि कॉमेडी सबसे टफ जॉनर है, किसी को आसान सबसे, और हमें हम जो कॉमेडी करते हैं उसकी हम हमें छाप की कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम बहुत पैसे मिलते हैं। अमित भाई को कॉन्ग्रेचुलेसन, ऑल द बेस्ट, और अमित भाई मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, उन्होंने जो पिक्चर बनाई है एकदम जोरदार बनाई है, और ब्राइट आउटडोर, पेन इंडिया और मुंबई और सब जगह पर उनसे जुड़ा हुआ,
मैं डे वन से फिल्म के शूटिंग के मुहूर्त से उनके साथ हूँ, तो मुझे बहुत खुशी है कि इतनी अच्छी फिल्म बनी है, इतने अच्छे स्टार कास्ट, गाने भी अच्छे हैं, और आज इस फिल्म का मैं इतने बड़े पैमाने में रिलीज करने को सर जा रहे हैं, इसके लिए ब्राइट फ्यूचर ऑल द बेस्ट। मुंबई में कितने होल्डिंग्स होंगे और मेन में लोकेशन कहाँ पे होंगे? अभी उनके साथ मैं अभी बैठा नहीं हूँ, आज रिलीज हुआ ना, अभी बिजी थे, नेक्स्ट वीक में उनका यह मीडिया प्लानिंग सब बनेगा, उनके रिलीज डेट के बाद के पहले 10 दिन पहले सब प्लानिंग होगा। मेरी फिल्म मेरा ब्राइट मेरा योगेश सगानी भी एक पिक्चर बन रही है, लोग राइट्स खरीदने के लिए बात कर रहे हैं, लेकिन मैं अभी इतना बड़ा आदमी नहीं बना, थोड़े दिन के बाद होएगी, और एक आध महीने में मेरी बुक्स भी लॉन्च हो रही है कोई बड़े सुपरस्टार के हाथ से, तो बुक्स भी बन रही है बायोग्राफी। योगेश सर, आज सोशल मीडिया के दौर में आउटडोर मीडिया कितना इंपॉर्टेंट है? आउटडोर 24/7 है, लार्जर देन लाइफ है, और होर्डिंग कोई मिस नहीं करता है। सोशल मीडिया में जो खुद है, गूगल है, लिंक्डइन है, फेसबुक है, इंस्टा है, ट्विटर है, उनके होर्डिंग्स भी मेरे होर्डिंग पर लग रहे हैं। उसके सिवा चैनल्स के भी स्टार, सोनी, कलर जी, टाइम्स ऑफ इंडिया, DNA, ST, मिडडे, मुंबई समाचार, सबके होर्डिंग्स लगते हैं, तो होर्डिंग्स है ना 24/7 है, तो कभी वो आउट नहीं होगा लाइफ में। एडवोकेट से एक्टर हो गया और आपका प्रोमो बहुत पसंद किया, तो क्या कैसा लग रहा है? बहुत डिफिकल्ट टास्क था ये, एक रियल लाइफ लॉयर टू प्ले रोल ऑफ अ रियल लाइफ लॉयर। एक तो एक्ट करना है, वकील लोग तो थोड़े बहुत तो एक्ट करते ही है इन द यू कैन से कोर्ट रूम, लेकिन यहाँ पे तो रियली एक बहुत अलग टाइप का एक्ट करना पड़ा है। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो रहा था एंड ऑल दोज थिंग्स वेयर हैपनिंग इन दिस मूवी, बट इट वॉज अ वेरी फैंटास्टिक एक्सपीरियंस, और कोविड के टाइम पे डिस्टर्बेंस बहुत कम था एंड वी रियली एन्जॉयड वर्किंग विद द एंटायर क्रू, दिस क्रू हैज बीन रियली डूइंग अमेजिंग। एक्चुअली हमने काफ़ी पहले से एक प्लानिंग की हुई थी अबाउट अ फिल्म, लेकिन कुछ स्टोरी जच नहीं रही थी, फिर संजय छेल ने हमको बताया कि आई कैन गिव वेरी डिफरेंट आइडिया ऑल टुगेदर, और आपने देखा कि जिस तरह से महाराष्ट्र में जो अभी पॉलिटिकल सिचुएशंस हुए हैं, एक्चुअली यही स्टोरी हमने एक साल पहले लिखी हुई थी एंड टुडे इट टर्न्ड इनटू रियलिटी, जो एक्चुअली जब घट रहा है बहुत सारे स्टेट्स में हो रहा है, बट दिस वॉज अ रियली अमेजिंग कोइंसिडेंस दैट ये पिक्चर हमने 1.5 साल पहले लिखी हुई थी और आज वो रिलीज हो रही है, और उसी तरह की एक्चुअल सिचुएशन, लाइफ सिचुएशन हो रही है अभी। आई हैड रियली हैड अ वेरी फैंटास्टिक को स्टार्स, बिकॉज काफ़ी सभी को स्टार्स मेरे रेफरेंस वाले थे, ईशा गोपीकर जी, मनोज जोशी जी, स्नेहा उल्लाल जी, रवि किशन जी, बींग अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उन्होंने काफ़ी वक्त निकाला इसके लिए, स्नेहा उल्लाल इंस्पेक्ट ऑफ उनके हेल्थ इश्यूज़ रह के भी वो अक्सर सेट्स पे टाइम पे आती थी और अपना शूट ख़त्म करके चली जाती थी, राज प्रेमी जो को प्रोड्यूसर क्रिएटिव प्रोड्यूसर है, संजय छेल, अभय निहालानी, प्रदीप भट्ट, ये सब ने बहुत अच्छा सहयोग दिया, और सबसे बढ़िया अगर मुझे कोई एक्टिंग लगी तो अली असगर की, ही इज़ रियली प्लेड अ फैंटास्टिक रोल ऑफ अ स्टिंग ऑपरेटर जर्नलिस्ट, और अली ने बहुत अच्छा एक अपना एक योगदान दिया ये पिक्चर में। और कृष्णा ने बहुत कमाल का डांस किया है, सब क्या कहेंगे? जब हम गाना शॉर्टलिस्ट कर रहे थे तो हमने देखा कि एक आइटम सॉन्ग है जहाँ पे कुछ MLA लोग को रिसोर्ट में बंद किया गया है, तो उनको एंटरटेन करने के लिए हम सोचे थे कि क्या दिखाना चाहिए, तो हमको बहुत सारे स्टोरीज दिमाग में आ रहे थे, जैसे आपने देखा रहेगा अली बाबा 40 में खतूबा सॉन्ग था, तो हमारे दिमाग में कुछ स्टोरीज चल रही थी कि उस तरह का कुछ अपना सॉन्ग होना चाहिए, तब हमको ध्यान में आया कि सपना चौधरी जो नॉर्थ इंडिया में एक शी हैज़ मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स, तो हमने उनको कॉन्सेप्ट समझाया और उन्होंने बोला कि ऐसा ऐसा एक अपना सिचुएशन है और अपने सॉन्ग रहने वाला है, तो उन्होंने बोला इमीडिएट, उन्होंने येस कह दिया एंड शी टोल्ड दैट आई विल साइन फॉर दिस, उनको हमने लिरिक्स सुनाया एंड शी वॉज वेरी हैप्पी अबाउट द लिरिक्स एंड आई विल कम फॉर दिस सॉन्ग एंड गेट इट डन, तो कोविड टाइम में भी वो आके एक सॉन्ग करके चली गई। इट्स अ पॉलिटिकल सटायर कॉमेडी, यानी ऐसे बहुत सीरियस पिक्चर नहीं है, इट्स अ कॉमेडी मूवी लेकिन विद अ रियल लाइफ, उसके अंदर कुछ मैसेज है और मैसेज बहुत क्लियर है एट द एंड ऑफ द मूवी। नहीं नहीं ऐसे कुछ नहीं है, 1.5 साल पहले अगर स्टोरी लिखी है तो कहाँ पे BJP और कांग्रेस का सवाल आता है इसके अंदर, ये तो 1.5 साल 2 साल पहले लिखी हुई स्टोरी है जो आज रियलिटी में कन्वर्ट हो गई है।
इट इज जस्ट अ कॉमेडी मूवी, इट्स अ कॉमेडी मूवी ऑल आउट। एक लॉयर होते हुए एक्टर की भूमिका निभाने का अनुभव कैसा रहा? ये पहली फिल्म होगी कि आगे क्या फिल्म में करना चाहेंगे? आगे तो हम शायद फिल्म करेंगे, बिकॉज मुझे ऑलरेडी दो पिक्चर्स के ऑफर आए हुए हैं, लेकिन बहुत बड़ा चैलेंज रहता है बिकॉज रियल लाइफ लॉयर जिनको बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं डेट्स को लेके, मुझे ये मूवी में भी हमारे खुद के प्रोडक्शन होते हुए भी डेट्स लेने के लिए मुझे खुद को भी एडजस्टमेंट बहुत करना पड़ा। तो हम सैटरडे संडे शो करते थे, पब्लिक हॉलीडेज या बैंक हॉलीडेज के दिन हम लोग शूट्स करते थे, लेकिन ओवर अ पीरियड ऑफ दैट वन ईयर से हम जो कोविड का था सिचुएशन, तभी हमको बहुत अच्छा टाइम मिला और उसमें हमने कम्प्लीट किया। बट डिफिकल्टी बहुत होती है रियल लाइफ लॉयर टू वर्क इन अ रियल लाइफ लॉयर। एक्चुअली 2016 में बोहरा ब्रदर्स ने एक पिक्चर लिखी हुई थी, उनका नाम था अंग्रेज LLB, जो पिक्चर बनाई नहीं उन्होंने, तभी वो दो पिक्चर बना रहे थे, एक अंग्रेज LLB, दूसरा था एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर। तो तभी ये पिक्चर उनकी बनी नहीं, एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर उनकी प्रायोरिटी में उनकी बन गई, लेकिन तभी से उन्होंने मुझे बताया था एक आइडिया कि उनको दिमाग में एक चल रहा है स्टोरी वेयर ही वॉन्ट्स अ रियल लाइफ लॉयर टू वर्क इन द मूवी फॉर अ रियल लाइफ लॉयर। नहीं नहीं, आशीष जी, आशीष जी बहुत डिफिकल्टी के यहाँ पे आए, मैंने आशीष को बहुत सारा रिक्वेस्ट की बिकॉज ही अनदर हैड मीटिंग एट 8 o'clock इन टाउन। अब यहाँ पे आए बैंड्रा से और वापस टाउन में जाए तो ऑलमोस्ट अबाउट 1.5 hours का उन्होंने डिस्टेंस देखा था, पर मैंने उनको कहा आप 20 मिनट का खाली टाइम निकालिए, तो 20 मिनट नहीं 40-30 मिनट बैठ के चले गए, एंड आई एम वेरी थैंकफुल कि इतना बिजी शेड्यूल में भी आके हमारे मिल के गए। नहीं कुछ को बहुत, यस बहुत बार कोर्ट में पंच लाइन्स होते हैं, नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत एक्सट्रीम नहीं होते पंच लाइन्स होते हैं, लेकिन थोड़े सटारिकल होते हैं, थोड़े यू नो आप किसको टोक रहे ऐसे टाइप के होते हैं कभी कभी, बट ऐसे रियल लाइफ में भी कोर्ट्स में होते हैं कोई कोई सीन्स। थैंक यू। कर रही हूँ ईशा खोपेकर मैम के साथ, तो आई थिंक मैं सबसे यंग MLA होने वाली हूँ इस मूवी में। माय नेम इज़ माधवी, पहले आप मेरा नाम जान लें, माधवी लावरे, और ये काफ़ी कॉमेडी मूवी लगी मुझे, इसलिए मैंने इसके लिए हाँ किया, और इसमें मेरे अली असगर सर, ईशा खोपेकर के साथ काफ़ी अच्छे सीन है। आवाज़ आ रही है आप सबको? ओके, आप बोल सकते हैं जो भी। अच्छा, इसके बाद मेरी एक और मूवी आने वाली है, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, नवाज सर के साथ है वो, टिकू एंड शेरू, MLA, यंग MLA, नो मतलब ईशा मैम के साथ हूँ, और उनका भांडा लास्ट में मैं ही, मतलब लाइक अली असगर सर के साथ जो मैं बताने वाली हूँ, तो वो बहुत ही सस्पेंस वाली चीज़ें, वो आप देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा। या थैंक यू। एक्चुअली सरकार ना सब जगह करप्ट भी होती है और नॉर्मल भी होती है, मेन क्या है, लोगों का भला होना चाहिए, मेन वो थिंकिंग होना चाहिए, जो शायद इस बार नहीं था, शायद जो भी बाहर आया था उसमें, तो थोड़ा सा उन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए आई थॉट। क्या नहीं, बिल्कुल नहीं बिकना चाहिए, एक मतलब अच्छे नागरिक का उन्हें बताना चाहिए कि हम हिंदुस्तान के अच्छे नागरिक हैं, तो उन्हें लॉयल रहना चाहिए, बिकने किसी भी कंपनी के लिए नहीं बिकना चाहिए। आमिर खान जी सारी मूवी बहुत ही अलग बनाते हैं, उनके कॉन्सेप्ट बहुत अलग होते हैं, तो ये वाली